दोस्तों, आज आपके सामने लाया है F9 Pro ओप्पो का। तो अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, तो देखते हैं इसमें क्या मिलता है। ये है 6 GB रैम एंड इंटरनल मेमोरी 64। तो इसमें पहले मिलता है हमारा F9 Pro ओप्पो का मॉडल। देखते हैं कितना फर्स्ट क्लास कलर एंड सॉफ्ट स्लिम मोबाइल है। पहले इसको ऑन करते हैं। हो गया ऑन दोस्तों, 1 मिनट। तो आप लोग देख सकते हैं इसका मेनू फंक्शन, इसका कैमरा देख सकते हैं। ये देखते हैं प्रोटेक्ट मोड का है कैमरा। और ये सेल्फी। तो दोस्तों, अब देखते हैं इसका अंदर क्या क्या मिलता है। ये मिलता है वारंटी कार्ड, और ये मिलता है इसका बुक, और इसमें मिलता है एक कवर इसके साथ जो हर मोबाइल के साथ आता है ओप्पो का, और एक डाटा केबल, एक ईयरफोन एंड एक चार्जर जो फास्ट चार्ज करता है। तो अभी बॉक्स खाली है और कुछ नहीं है। बस दोस्तों, वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, पहले देख रहे हैं तो। ओके दोस्तों, थैंक यू।